الرحيم وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطوة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون صدق الله العظيم وإذ قيل لهم اور جب کہا گیا ان کے لیے یعنی بنی اسرائیل کے لیے اسکنوا تم رہائش اختیار کرو ہذہ القریۃ اس بستی میں وکولوا اور تم کھاؤ منہا اس شہر سے اس بستی سے حیث و شئتم جہاں سے تم چاہو وقولوا اور تم کہو حطۃن اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما وَدْخُلُوا اور تم داخل ہو البابا شہر کے دروازے سے سجدن سجدہ کرتے ہوئے عاجزی کرتے ہوئے نَغْفِرْ لَكُمْ ہم معاف کر دیں گے تمہارے لیے خَطْوِئَاتِكُمْ تمہاری خطاؤں کو تمہارے گناہوں کو سَنَزِيدُ یقیناً ہم زیادہ بھی دیں گے الْمُحْسِنِينَ نیکی کرنے والوں کو فبدلا پس تبدیل کر دی الذین ان لوگوں نے ظلموا جو ظالم تھے منہم ان میں سے یعنی بنی اسرائیل میں سے قولا بات کو غیر الذی سوائے اس بات کے قیل لہم جو ان سے کہی گئی تھی فارسلنا علیہم پس ہم نے نازل کیا ان پر ہم نے بھیجا ان پر رجزن عذاب من السماء آسمان سے بما كانوا يظلمون اس لیے کہ وہ ظلم کرنے والے تھے یہ آج کے درس کی دو آیات کریمہ ہیں اس سے پہلے والی آیات کریمہ میں ہم نے حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام سیدنا ہارون علیہ السلام کی قوم کے بارے میں پڑھا کہ جب فرعونی ان کی نظروں کے سامنے بحیرہ قلزم کے اندر غرق ہو گئے تو اللہ نے حکم دیا کہ فلسطین شام کے اندر قوم عمالقہ آباد ہے اس کے خلاف تم جہاد کرو تو اللہ تمہیں تمہارے یہ آبائی علاقے جو تمہارا اصل وطن ہے عطا فرمائے گا اور لڑنے کی بھی ضرورت نہیں جہاد کی بھی ضرورت نہیں بس تمہارے داخل ہونے کی دیر تم داخل ہو گئے ان کے دلوں میں اتنا خوف رو پیدا ہوگا وہ خود ہی اپنے علاقے خالی کر دیں گے انہوں نے کہا جی ہم سے یہ کام نہیں ہو سکتا جس کی تفصیل پچھلے درس میں بیان ہو چکی ہے تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے جہاد جو فرض تھا اس سے انکار کی وجہ سے صحرائے سینا کے اندر ان کو 40 سال تک قید رکھا بعض روایات میں آتا ہے یہ نکلنے کی کوشش کرتے لیکن صبح ہوتی تو پھر وہ اپنے ہی علاقوں میں موجود ہوتے جس جگہ سے وہ چلے تھے اس طرح ان کو بڑی سزا دی گئی لیکن کیونکہ پھر بھی نبیوں کے صحابہ تھے دو نبی ان میں موجود تھے اللہ کی بڑی مہربانیاں تھیں جس کو ہم نے پڑھا پانی کا بندوبست ہو گیا کھانے پینے کا بندوبست ہو گیا روشنی کا بندوبست ہو گیا یہ سب چیزیں پچھلی دروس کے اندر ہم نے پڑھ لی انہوں نے حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام سے ایک مطالبہ کیا اور یوں عرض کیا وقالو اے موسیٰ یا موسیٰ لن نصبر علی طعام واحد فادع لنا ربک یخرج لنا مما تنبت الارض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها اے موسیٰ یہ 40 سال اتنا زمانہ گزر گیا روزانہ ایک ہی کھانا من اور سلوہ کھاتے کھاتے ہم اکتا چکے آپ ہمارے لیے دعا کرو ہمارے لیے لہسن ہو پیاز ہو دالیں ہوں ترکاریاں ہوں سبزیاں ہوں یہ چیزیں ہوں یہ من سلوہ کھا کے ہم تنگ آ چکے تو حضرت نے فرمایا اتستبدلون الذی ہوا ادنا بالذی ہوا خیر یہ مفت میں جو تمہیں رزق مل رہا تھا بغیر حساب کے مل رہا تھا بغیر محنت کے مل رہا تھا
क्या ये आला रोजी छोड़ के तुम अदना चीज़ मांगते हो जो बड़ी मेहनत और मशक्क़त के बाद हासिल होगी? तो एह बेतो मिसरन, ठीक है तुम शहर फलां शहर, उसका नाम था अरीहा, अरीहा नामी शहर में दाखिल हो जाओ। तो अल्लाह ताला जल्ला शानु से जो तुमने फरियाद की है, मैंने दुआ की, अल्लाह ये सारी चीज़ें तुम्हें वहाँ देगा, लेकिन यहाँ बग़ैर मेहनत की थी, वहाँ तुम्हें मेहनत करनी होगी। एक बात तो ये होगी। अब ये कि हज़रत सैयदना मूसा अलैहि सलाम के ज़माने की ये बात है, उसी ज़माने में ये दाखिल हुए या बाद में? तो बाज़ कहते हैं ये हज़रत सैयदना मूसा अलैहि सलाम के ज़माने ही में उस शहर में दाखिल हुए। बाज़ों ने कहा नहीं, ये दोनों हज़रात फ़ौत हो गए थे, उनके बाद उनके खलीफा थे यूशा बिन नून, उनकी कमांडरी में इन्होंने जिहाद किया, और उस ज़माने की बात है। दुआ तो कबूल हो गई हज़रत सैयदना मूसा अलैहि सलाम के ज़माने में, लेकिन उसकी कबूलियत का असर जो ज़ाहिर हुआ यूशा बिन नून जो उनके खलीफा थे उस ज़माने। अल्लाह ने उनको पाबंद किया दो चीज़ों का। एक ये है, शहर के दरवाज़े में दाखिल हो गए तो याद रखो तौबा और इस्तिग़फ़ार करते करते दाखिल होना। दूसरा हुक्म दिया, देखो तुम्हारे कसूर हैं, गलतियां हैं, यकीनन अल्लाह का हक अदा नहीं होता, जब तुम दाखिल होगे तो आजिज़ी करते हुए दाखिल होना। बाज़ ने सजदे का माना लिया आजिज़ी, बाज़ों ने कहा नहीं नमाज मुराद है, तुम नमाज पढ़ना, सजदे शुक्र अदा करना, दिल में भी आजिज़ी हो, ज़ुबान में कलिमाते इस्तिग़फ़ार हों, और इस अंदाज से जब तुम दाखिल होगे तो अल्लाह ताला जल्ला शानु तुम्हें वहाँ की खुशियाँ खुशहालियाँ हर तरह का सुकून नसीब फरमाएंगे। इन्होंने दोनों कामों का उलट किया। ये हम सब के लिए इबरत है, ये सिर्फ वाकया नहीं है। पहला काम जो इनको कहा गया था कि हितवतुन, कहना हितवा का माना है तू या अल्लाह हमारे बोझ को उतार दे, उहतुत अन्ना हतवा, या अल्लाह हमारे कसूरों को गुनाहों को उसका वबाल उसका गुस्सा उसकी नहूसत या अल्लाह उसको उतार दे, या अल्लाह मैं पाक साफ कर दे। इन्होंने हितवतुन के बजाय इसमें इजाफा किया, कहा हिंतवतुन हिंतवतुन हिंतवतुन, हमें तो इस शहर में गंदम चाहिए, हमें तो यहाँ गल्ले चाहिए, हमें यहाँ अनाज चाहिए। यकीनन ये सख्त जुल्म था, कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने यूं किया। दूसरा इनसे कहा गया था देखो जब दाखिल हो तो आजिज़ी करते दाखिल होना, तुम्हारे दिल में आजिज़ी हो, तुम्हारे जिस्मों में आजिज़ी हो तो अल्लाह मेहरबानियाँ नाजिल फरमाएंगे। इन्होंने बजाय इसके कि जिस तरह उनसे कहा गया वो करते, इन्होंने घसीटियाँ शुरू कर दी, तमाशा शुरू कर दी। ये दोनों गलतियां जब उनमें पैदा हुईं तो अल्लाह ताला जल्ला शानुहु ने जो नाफरमान लोग थे उन पर ताउन रिज्ज, यहाँ ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, इसका माना ताउन उलमा ने किया है, अल्लाह ने उन पर अजाब यानी ताउन की शक्ल में, जिस तरह ये करोना है, ये मुतादी बीमारी है, वबा है, वो वबा फूटी और उनमें से अक्सरियत लोग दुनिया से कूच कर। इनमें चंद इबरतें, पहली बात कि खुशियाँ खुशहालियाँ मेरे आपके पास भी हैं, हमें चाहिए कि हमेशा हम इस्तिग़फ़ार का एहतिमाम करें। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की आदत शरीफा थी, फ़र्ज नमाज के बाद एक मरतबा कहते अल्लाहु अकबर, या अल्लाह तू बहुत बड़ा है, वमा क़दरुल्लाह हक़ क़द्रिही, और उन्होंने अल्लाह का हक़ अदा नहीं किया, अल्लाह की कदर नहीं की जिस तरह के उसकी कदर का हक है। अल्लाहु अकबर में यही समझाया गया। फिर इसके बाद तीन मरतबा हुज़ूर फरमाते फ़र्ज नमाज के बाद अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, क्या माना? मैं अल्लाह से मुआफ़ी मांगता हूँ, मैं अल्लाह से मुआफ़ी मांगता हूँ, मैं अल्लाह से मुआफ़ी मांगता हूँ। तीन दफ़ा इसलिए कि बाज़ औक़ात ज़ुबान साथ देती है, दिल साथ नहीं देता। बाज़ औक़ात ज़ुबान जो है चल रही है लेकिन ज़हन हाज़िर नहीं होता। जो बात तीन दफ़ा कही जाती है उसमें दिल भी मौजूद हो जाता है आम तौर पर, और फिर ज़हन की पूरी जो कैफियात हैं वो मौजूद हो जाती हैं, और पूरी कैफियत के साथ इंसान जब अल्लाह की हुजूरी आजी करता है अल्लाह उसको कबूल फरमाते हैं। ये इसलिए कि जिस तरह नमाज पढ़ने का हक था, सजदे रुकू का, कौमे जलसे का, वो हक अदा ना हुआ तो अल्लाह से मुआफ़ी की दरख्वास्त की गई है, उम्मत को सिखाया गया। उम्मत को सिखाने के लिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह अमाल किए। हमें भी चाहिए हम अपने आमाल के बाद अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करें, तो यकीनन अल्लाह ये मेहरबानियाँ नाजिल फरमाएंगे जिसका अल्लाह ने यहाँ बयान फरमाया। हज का मौका है, दूसरा पारा है सूरह बकरा में अल्लाह का इरशाद है सुम्मा अफीज़ु मिन हैसु अफाज़ अन्नासु वस्तग़फ़िरुल्लाह इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, फिर तुम वहाँ से लौटो जहाँ से लोग लौटते, हाजियों से कहा गया। ये मक्का वाले ये कहते जी हम मक्का वाले, हमें कोई ज़रूरत नहीं अरफात जाएँ, अरफात तो ये हरम से बाहर है, और हम यहाँ के लोकल लोग हैं, हम ये
गुस्ताखी नहीं करते, हरम को छोड़कर गैर हम हरम में जाएं, ये हमारी तोहीन है, गुस्ताखी, हम तो यहाँ के मुतवल्ली और सब कुछ है। तो उनको कहा गया नहीं, हज करने के लिए लाजम और ज़रूरी है यहाँ से लौटो जहाँ से लोग लौटते हैं, जो हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, और वो अरफात से लौटते हैं। अरफात जाना ये फ़र्ज़ है बल्कि रुकन आज़म है। जो अरफात चला गया, कुछ देर के लिए भी चला गया, खा उसको पता था या नहीं पता था, फ़कद अदरकल हज्जा, हुजूर ने फरमाया उसने हज को पा लिया। बाज़ रिवायात में आता है अल हज हुवल अरफा, अरफा का क़याम ही हज है, जो हज में अरफा ना जा सका उसका हज ही नहीं हुआ, ये रुकन आज़म है, इसके बगैर इसका हज होता ही नहीं, अगले साल उसको उसकी कज़ा करनी पड़ेगी। बहरहाल इनको कहा गया वहां से लौटो। फिर अगला काम क्या, सुम अफीजु मिन हैसु अफाज़ुन नासु वस्तगफिरुल्लाह, फिर अल्लाह से माफी मांगो। हज कितना बड़ा अमल है, फर्ज काम, लेकिन उसके बाद क्या कह रहा है, अल्लाह ताला जल्ले से माफी मांगो, जिस तरह उसके अदा करने का वो हक था तुमने हक अदा नहीं किया, लिहाजा अल्लाह से माफी मांगो। अभी कुछ दुरूस पहले गुजरा, कुछ देर हमारी गफलत में गुजर जाती है वाशरूम में, हुजूर ने सिखाया अपनी उम्मत को, बाहर निकलो उल्टे पाँव को, पहले सीधा पाँव बाहर निकालो और उसके बाद एक दुआ करो, गुफरानक, या अल्लाह मैं तुझसे माफ़ी मांगता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्नी अल-अज़ा वाफ़ानी, सब तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए जिसने मेरे से इन नापाकियों को दूर कर दिया और मुझे मेरे परवरदिगार ने आफ़ियत अता फरमाई। ये सब चीज़ें हमें चाहिए कि हम आमाल करें, ख्वाब व ज़िक्र है, ख्वाब व फ़र्ज़ है, वाजिब है, दुरूद शरीफ़ है, दीगर आमाल है, हमें क्या करना चाहिए उसके बाद, इस्तिग़फ़ार। इस्तिग़फ़ार की बरकत से अल्लाह मेहरबानियाँ नाजिल फरमाएंगे, उन अमलों को कबूल भी फरमाएंगे और इस्तिग़फ़ार की रहमतें बरकतें में हासिल होंगी। दूसरी बात आजज़ी, ये नबियों की सुन्नत है कि चाहे बड़े से बड़ा फ़ायदा उनका दुनिया का हासिल हो जाए दीन का, वो हमेशा क्या करते हैं, अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फ़तह मक्का कोई मामूली चीज़ नहीं, आप जानते हैं फ़तह मक्का बहुत, इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, फतह मुबीन उसको कहा गया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10,000 सहाबा के साथ जब फातिहाना हैसियत से दाखिल हुए तो हुजूर ने सर मुबारक के ऊपर खोद पहना हुआ था, जंगी टोपी, और जब दाखिल हुए तो सर मुबारक झुकाया हुआ था आजजी के साथ, और ज़ुबान मुबारक पर यह कलिमात थे, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहदा अनजज बादा वनसरा अबदा व हज़म अल अहज़ाब वहदा, सब तारीफ़ें मेरे एक परवरदिगार के लिए, अनजज बादा उसने अपने वादा सच्चा कर दिखाया, जो उसने मुझे कहा था ये आपका शहर है, अल्लाह आपको ये अता फरमा, आपकी ज़िंदगानी, अपने बंदे की उसने मदद की और अकेले ही सारे लश्करों को उसने शिकस्त दे दी, सारे लश्करों को अल्लाह ताला जल्ल शानु ने शिकस्त दे दी और अपने बंदे की, अपने रसूल की अल्लाह ताला जल्ल शानु मदद फरमाई। फिर उम्मे हानी हुजूर की चचाजाद बहन है, वहाँ उनके घर तशरीफ़ ले गए, गुसल फरमाया और 8 रकत नमाज सलात शुक्राना अदा फरमाया। ये किसकी सुन्नत है जी, नबियों की सुन्नत, अमल से करके दिखाया, ज़ुबान से कहा और फिर गुसल किया, गुसल करने के बाद 8 रकत नमाज शुक्राने के अदा की। आम तौर पर ऐसा नहीं, अभी आप देखें फातिहाना हैसियत से जो कौमें दाखिल होती हैं, बड़े इंसानी हुकूक के दावे करने वाले, लंबे चौड़े, जाहिर कुछ है बातें कुछ, पर्दे के आगे कुछ है पीछे कुछ है, ये क्या करती हैं, फातिहाना हैसियत से जो कौमें दाखिल होती हैं वहाँ ज़बरदस्त सल्तनत का फसाद करती हैं, मर्दों को कत्ल कर दिया जाता है, आबादियों को वीरान कर दिया जाता है, हालांकि इसका कतन कतन इस्लाम के अंदर भी हुक्म नहीं, होना कोई मज़हब इजाज़त देते, जंग तो होनी चाहिए फौजों के दरमियान, लेकिन ऐसा नहीं, बटन दबाया बस जहाँ कहीं मिज़ाइल चला गया सो चला गया जी, बच्चे जाएँ, औरतें जाएँ, माजूर जाएँ, बूढ़े जाएँ, अपाहज हों, माजूर हों, एक छोटा सा मसला हो उसको कुछ से कुछ बना देंगे और ये लाखों मारे जाएँ, तो एक मामूली सब मीडिया भी सारे के सारा सोए हुए, नाम तक नहीं, उस तक नहीं होता, कोई मसला नहीं जी, गलतफहमी जी, दो जुमले जी, वो गलतफहमी से अस्पताल पे हमला हो गया था, गलतफहमी से स्कूल पे हो गया था, गलतफहमी से मदरसे पे हो गया था, बाजार पे हो गया था, शादी की तकरीब थी हमें वो सही इतलात नहीं मिले जी, तो फिर ये 200-500 आदमी मारे गए हैं और फिर जो माजूर हो गए, फिर अगली नस्लों के नस्लें सारी बर्बाद हो गई, बस ये गलतफहमी की वजह से, उसको कोई भी हाईलाइट नहीं करता जी। अर्ज़ करने का मकसद ये है, मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ, हमेशा फातह कौम जब वो कुरान और सुन्नत से हटेगी, अल्लाह अल्लाह के रसूल से हटेगी, तो उसका निज़ाम ही होगा। मुल्क सबा में एक खातून थी जिसकी बादशाहत थी, उसको मलके बिल्कीस कहते थे,
थी बड़ी समझदार। हज़रत सैयदना सुलेमान अलैहि सलाम ने उसकी तरफ ख़त लिखा, ये सूरह सबा में मौजूद है। और ख़त का ख़ुलासा ये था कि इन्नहु मिन सुलेमाना व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाह तआलू अलैया व अतूनी मुस्लिमीन। ये दो जुमले, ये सुलेमान की तरफ से है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, मैं तुम्हें दावत देता हूँ, तू मेरे ख़िलाफ़ चढ़ाई ना कर और तू मुसलमान हो। उसने कारबीना बुलाई, मशवरा किया, तुम्हारा क्या मशवरा है? मशवरे वाले भी समझदार, उन्होंने कहा जी हमारा क्या मशवरा है, जो आपका मशवरा है, जो आपका फ़ैसला, हमारे सरा को जहाँ तक कुव्वत ताकत की बात है हम लड़ेंगे। उसने एक जुमला कहा, तारीखी जुमला, उसने कहा जी कालत इन्नल मुलूक इदा दखलू क़रियतन अफसदूहा वजअलू अइज्ज़त अहलिहा अदिल्ला वकदालिक यफ़। याद रखो, ये फातेह कौमें जब किसी इलाके में दाखिल होती हैं, वहाँ के अजीज़ लोगों को जलील कर देती हैं और वहाँ की आबादियों को वो वीरानियों में बदल देती हैं। तो मैं एक आजमाइश के ज़रिए से उनकी आजमाइश करती हूँ। आज यही हिसाब है, मर्दों को कत्ल कर दिया जाता है, औरतों के साथ इतना जुल्म ज्यादती का मामला किया जापान के अंदर जो हुआ, बाकी मुल्कों के अंदर, के लाखों खवातीन हामिला हो गई, लाखों फौजियों के हाथों से, आम लोगों के हाथों से नहीं। और फिर जो जुल्म ज्यादती का बाजार गर्म होता है, अल अमानह, इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता। हुजूर ने क्या फरमाया, जिसने अपने घर के दरवाजे को बंद कर दिया फतेह मक्का के मौके पर, उसको अमन है। जो अबू सुफियान उस वक्त के वो सरदार थे, अबू सुफियान के घर में दाखिल हो गया, उसको भी अमन है। जो बैतुल्ला आ गया, उसको भी अमन। ये अमन दिया किसने? हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुतबा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने। इस्लाम का माना ही अमन और सलामती है। बहरहाल ये दो बातें अहम। तीसरी और आखिरी बात, थोड़ी बात लंबी हुई, रिज्ज़ का माना ताऊन है। ये जो अभी वबा है, हमेशा याद रखें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि ताऊन जो है, इब्ने माजा शरीफ की रिवायत है, ये दो चीज़ों की वजह से आम है। पहला जो है वो बेहयाई है। जब बेहयाई आम होगी, हत्ता कि उसको नशर किया जाएगा, उसका नतीजा ये निकलेगा कि अल्लाह ताला जल्ला शानु ताऊन और ऐसी बीमारियों को मुसल्लत फरमा देंगे कौमों पर कि जिसका उनके आबाओ अजनाद ने नाम भी नहीं सुना होगा। पहले लोग कहा करते, अबाबील क्या कर सकता है जी, ये जी मच्छर क्या कर सकता है जी। अब अल्लाह ने अबाबील नहीं भेजा, मच्छर भी नहीं भेजा, अल्लाह ने किसको भेज दी? ऐसी मखलूक को हमारे ऊपर मुसल्लत नज़र नहीं आती, पता ही नहीं है किसको है किसको नहीं है। एक से दूसरे को लग जाता है, दूसरे से तीसरे से चौथे को, और दुनिया जा रही है, बीमार हो रही है और दुनिया से वो निकलते जा रहे हैं। हुजूर ने फरमाया एक सबब क्या बिहाई आई। दूसरा हुजूर ने फरमाया जुल्म ज्यादती। जब जुल्म ज्यादती आम होगी तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उनमें मुतान आम हो जाएगा। पूछा गया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतान क्या है? फरमाया कि कत्ल आम, लोगों का कत्ल आम हो जाएगा, बहुत ज़्यादा लोग मरना शुरू हो जाएंगे मुख्तलिफ वबाओं के ज़रिए से, बीमारियों के। अब सवाल ये, इसका मुकाबला कैसे कर सकते? एक तो है कि असबाबी लिहाज से जो असबाब हैं, इलाज किया जाए, परहेज़ की जाए, जो भी है वो तो लाजम है, ये तो सुन्नत है हुजूर की। लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के इरशाद मुबारक है कि मा नुज़िलल बलाउ इल्ला बिद्दंबि व मा रुफ़िअ इल्ला बित्तौबति। कोई भी वबा नहीं आती मगर वो गुनाहों की वजह से आती, और वो उठती नहीं, ख़त्म नहीं होती मगर तौबा के ज़रिए। ये याद रखें, कोई भी वबा आएगी तो किसकी वजह से? गुनाहों की वजह से। और वो ख़त्म हो जाएगी किसकी वजह से? तो पता चला मुकाबला करने की ज़रूरत नहीं है, और जिसकी तरफ से ये भेजी गई है ना, उससे सुलह करने की। जब उससे सुलह हो जाएगी और बेहयाई और ये गुनाह के काम और फ़राइज़ का अहतमाम, वो सिर्फ वज़ाइफ की बात नहीं है, हम वज़ाइफ के पीछे पड़ जाएँ, फ़राइज़ के अहतमाम की ज़रूरत है। वज़ाइफ को बाद की चीज़ है, पहले फ़र्ज़ है फिर वज़ीफ़ है। तो पहले फ़राइज़ फिर वज़ाइफ भी हों, परहेज़ भी हो, अल्लाह की हुज़ूर रुजू भी। अल्लाह मेहरबानियाँ फरमाएंगे। देखिए इन आयत करीमा में इरशाद है, व इज़ क़ीला लहुम उस्कुनू, जब इनसे कहा गया तुम सुकूनत इख्तियार करो जो तुम्हारा मुतालबा है, हादिहिल क़रिया, इस बस्ती अरीहा नामी में, वक़ूलू मिन्हा, यहाँ से खाओ तुम, हैसु शिअ्तुम, जहाँ से तुम चाहो, वक़ूलू, और तुम कहो, हित्तुन, ए अल्लाह हमारे ख़ताओं को गुनाहों को मुआफ़ फरमा, वदख़ुलुल बाबा, याद रखो दरवाजे से दाखिल हो, सुजदन, सजदा करते हुए, जिस तरह पहले ज़मानों में या बाज़ अब भी शहर के दरवाजे हैं, दाखिल हो आजी के साथ। तो फ़ायदा क्या होगा? नगफिल लकुम खत्वी आतेकुम, हम तुम्हारी ख़ताओं को मुआफ़ करेंगे। सनजीदुल मुहसिनीन, फिर जो इसमें जितना आगे आएगा, नेकी करेगा, इस्तिग़फ़ार करेगा, आजी करेगा, हम उसको ज़्यादा देंगे।
فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ, تبدیل کر لیا ان لوگوں نے جو ظالم تھے ان میں سے, قولاً بات کو, غیر الذي قيل لهم, سوائے اس بات کے جو ان سے کہی گئی تھی, فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِجْزًا, ہم نے بھیج دیا ان پر عذاب, من السماء, آسمان سے, بما كانوا يظلمون, اس لیے کہ وہ ظالم تھے. اللہ سے دعا ہے اللہ یقین عمل کی توفیق سے مالا مال فرما دے.